एक फिल्म के लिए म्यूजिक बोलते हैं पिलर है, जैसे फोर प्लस ऑफ बेसमेंट, ऐसे फिल्म के चार पिलर होते हैं म्यूजिक। म्यूजिक के बगैर फिल्म बहुत अधूरी रहती है। जब म्यूजिक अच्छा होता तो ऑब्वियसली फिल्म भी अच्छी होती है। इस फिल्म का म्यूजिक किस तरह का है, जो है? एक्चुअली इसमें बहुत सारा, एक तो है हिप हॉप पब टाइप का म्यूजिक है, एक है रॉक रॉक स्लो रॉक, और एक है जैसे सैड रोमांटिक जैसे चलता है आजकल, पूरा हर टाइप का म्यूजिक है फिल्म में, हर टाइप का म्यूजिक है। मैं वही हर टाइप का म्यूजिक देख, जैसे पब पब का टाइप, पब जैसे आइटम सॉन्ग तो है नहीं इसमें। एक्चुअली फिल्म बहुत अलग टाइप का फिल्म है, बहुत बहुत डिफरेंट फिल्म है, तो इसका म्यूजिक भी बहुत डिफरेंट है। जैसे एक इनका प्रमोशनल सॉन्ग है और पब टाइप का गाना है पब, और बाकी सॉन्ग है जैसे रॉक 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 टाइप के सॉन्ग है, और क्या बोलते हैं इसको, रोमांटिक सॉन्ग है, सैड रोमांटिक इस टाइप का म्यूजिक है। थैंक यू।
दोस्तों पहले तो मैं सबका शुक्रगुजार करना चाहूंगा कि आप सब लोग आज हमारे फर्स्ट लुक ऑफ फिल्म फोर पिलर्स ऑफ बेसमेंट के लिए आए. टू ऑल माय फ्रेंड्स, माय को-स्टार्स, माय ऑल एक्टर्स, मेरे सबसे चहेते, मेरा प्रेस मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ मिलियन. और आज आप लोगों के आशीर्वाद से मेरा ये पहला कदम इंडस्ट्री के अंदर आने शुरू होने जा रहा है. तो आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए और मैं चाहूंगा कि प्लीज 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 हमारी ये फिल्म देखिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा. हम सब लोगों ने बहुत मेहनत की और आई एम श्योर ये चीज आपको जरूर पसंद आएगी. थैंक्स अ मिलियन, थैंक्स अ मिलियन, लव यू ऑल, लव यू ऑल. How about you, Alia, a few words about the movie, about it. Oh, sorry, sorry, Bruna, yes. But a few words from Alia. Alia, can we have a few words from you about your experience of working with Dillzan and with the movie and everything? First of all, thank you so much for this evening. Ki finally, aaj main yahan par is jagah par khadi hu because of Dillzan, my director, my producer. Finally, I'm here, so I'm very much happy. And about experience of this movie, Dillzan Wadia, he's a great co-actor. अगर इन्होंने मुझे सपोर्ट नहीं किया होता तो शायद मैं यहाँ पर नहीं होती, क्योंकि इन्होंने मुझे थ्रू आउट पूरी मूवी में बहुत सपोर्ट किया है और इनकी वजह से आप मेरा परफॉर्मेंस देखोगे, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आया है. थैंक यू सो मच. Thank you, and Alia, a few, Bruna, a few words from you also. You're looking very hot and ready. Bruna ने मेरे साथ बहुत ही जबरदस्त एक गाना किया हुआ है. उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि मैंने काफी अभी तो मैं नया नया आया हूँ, लेकिन जिस लड़कियों के साथ काम किया है, लेकिन इतनी डेडिकेटेड लड़की, she is amazing, amazing boss. Thanks so much. आप इनसे जरूर सुनिएगा हिंदी में. You, I think the song is amazing. I can't wait to show it to everyone. We did a great job. You worked as hard as I did, and that's why it looks like this. So thank you. It was a real pleasure. All the best. We wanted to hear something in Hindi from you. Bruna, come on. Two words, three words. We want to hear Hindi from her? Yes or no? Yes? Yes, yes. Yes? See? Press is saying yes, yes. All right, not bad. Very nice. That's nice. And I would like the director, please, to say a few words. Girish. I would like to thank each and everyone over here. And this is my first Bollywood debut as a director. And this is completely thriller and action with suspense. And we have done our hard work with efforts, creativity, and lots of dedication. So I hope it will make a great entertainment for all of you. Thank you. Thank you so much, Girish ji. Aryan, a few words from you. How was your experience? How was your experience? Sab press ke doston ko bahut good evening aur bahut bahut swagat. Aur main Dillzan ko aur unki puri team ko, I just want to wish them you know, all the very best. I'm sure Dillzan or everybody else would have worked really hard, and you know, I'm sure they've come up with a great product. It's going to be a great movie, and I just want to wish them all the very best. So, all the very best, guys. Hope it's a huge, huge hit. Yeah. Hardik, we would like. Actually, Dillzan is actually my big brother, like. So, as in, I know him from a couple of years. So I will wish him very best of luck for this movie, and it will be a very great success for him in his future. So I will just say best of luck. Thank you, Hardik, and we hope you do us more proud. Center stage, you know, आज ये कड़े कड़े कैसे आप बोलेंगे? आपको center stage लेना है. क्या है? मैं एक बात कहना चाहता हूँ. सब seriously सुने. दिलजान से ज्यादा खराब एक्टर मैंने आज तक जिंदगी में देखा नहीं. और मैं जब शूटिंग कर गया तो मैंने देखा ये तो मेरे से भी खराब है. तो बड़ा मजा आया इनके साथ काम करके. मेहनत जो है एक ऐसी चीज है जो इंसान को करनी ही पड़ती है, चाहे वो कोई भी हो. तो मैं इनको धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं इस फिल्म में काम कर सकूं. और
जो है सावन शुरू हो गया है, मैं शिवाजी का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ। शिव जी का सावन शुरू है तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, इतने सारे प्यार का। और मैं चाहता हूं कि एक फिल्म बनी है मेहनत से, तो सब देखें, और नहीं देखेंगे तो फिर अगली कैसे बनाएंगे, बहुत मुश्किल होता है। तो बहुत मेहनत लगती है, बहुत सब लोगों की हिम्मत उसमें लगती है, पैसे वालों का पैसा लगता है, तो आप नहीं देखेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। तो प्लीज जाइए और देखिए बेसमेंट, फोर पिलर्स ऑफ बेसमेंट, जिसके हीरो है दिलजान वाडिया, अकेले आदमी है, दो दो हीरोइन को कंधे पे उठाए हैं, तो बड़ा यू नो अच्छा रहेगा। थ्रिलर है, बहुत अच्छा है, प्लीज जाके देखिए बस ना। हाँ थैंक यू, आपने भी बड़ा मजा आता था इनके साथ काम करके, फिर करेंगे कभी, बहुत जल्दी करेंगे। अब इनकी बारी है, पिताजी आपकी बारी। बाप को प्यारा बोलने वाला बेटा मैं पहली बार देख रहा हूँ। खैर बेसमेंट की पार्टी पहली मंजिल पे है, इसी में सब कुछ आ गया। थैंक यू। पहली मंजिल तो अभी चढ़ी है, इससे ऊपर भी जाएगी सक्सेस की, सक्सेस लैडर। शिवा भाई, लाइक टू स्पीक अ फ्यू वर्ड्स। ये जरूर कहना चाहूंगा कि मेरी पहली फिल्म है दिलजान वाडिया, कहाँ गए भाई, हीरो ही गायब हो जाएगा तो किससे बात करेंगे। मैंने जैसे जाकिर साहब ने बताया कि उन्होंने काबिल, उनको काबिल समझा दिलजान ने कि उनको इंस्पेक्टर का रोल दिया, तो मुझे भी काबिल समझा, उनके साथ मुझे भी खड़ा कर दिया था, है ना। बट बहुत मजा आया। एक अच्छी बात यह है कि बंदे में कि ये बहुत हार्ड वर्किंग है और डिटेल में जाता है हर चीज में, कैरेक्टर्स में, फिल्म के हिसाब से। आप फिल्म देखोगे, मैं चाहूंगा कि हर एक इंसान फिल्म देखे, क्योंकि ये फिल्म में बहुत अच्छा थ्रिल है। एवरीबॉडी इज फैंटास्टिक इन द फिल्म, इवन द फिल्म जो उन्होंने जिस तरह से शूट किया है, जिस एंगल से शूट किया है, बहुत खूबसूरत अलग तरीके से किया है। तो मैं चाहूंगा कि ये फिल्म अपना अपना काम करे और लोगों के बीच में आए और लोग देखें, और दिलजान वाडिया को और बड़ी बड़ी फिल्मों के लिए लोग बुलाएं। थैंक यू, ऑल द बेस्ट फॉर द फिल्म। गौतम बापना जी, प्लीज अ फ्यू वर्ड्स आपसे। दिलजान वाडिया हमारे लिए शाहरुख खान है।